ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬਾਰੇ ਇੱਕ ਬਚਨ ਕਿਹਾ। ਕਹਿੰਦੇ ਹੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ, ਤੁਸੀਂ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦੇ ਭਲੇ ਵਾਸਤੇ, ਜਗਤ ਦੇ ਭਾਰ ਉਤਾਰੇ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਧਰਤੀ ਉੱਤੇ ਸਰੀਰ ਧਾਰਨ ਕੀਤਾ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਤੱਖ ਰੱਬ ਹੋ। ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਭੱਟ ਸਾਹਿਬਾਨਾ ਬਚਨ ਕਿਹਾ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਰੱਬ ਦੇ ਅਨੇਕਾਂ ਨਾਮ ਸਨ। ਕੋਈ ਰਾਮ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ, ਕੋਈ ਗੋਬਿੰਦ, ਕੋਈ ਗੋਪਾਲ, ਕੋਈ ਬਿੱਠਲ, ਕੋਈ ਧਰਨੀ ਧਰ, ਕੋਈ ਨਾਰਾਇਣ। ਤੇ ਭੱਟ ਮਥੁਰਾ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਲੋਕੋ, ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੱਬ ਦਾ ਇੱਕ ਨਾਮ ਹੋਰ ਪੈ ਗਿਆ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਲੋਕ ਰੱਬ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਰਾਮ, ਅੱਲਾ, ਗੋਬਿੰਦ, ਗੋਪਾਲ, ਵਿਠਲ, ਧਰਨੀ ਧਰ, ਨਾਰਾਇਣ, ਹਰੀ। ਹੁਣ ਰੱਬ ਦਾ ਇੱਕ ਨਾਮ ਹੋਰ ਪੈ ਗਿਆ, ਉਹ ਨਾਮ ਕੀ ਹੈ? ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ। ਜੇ ਕੋਈ ਚਿੱਤ ਜੋੜ ਕੇ ਕਵੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ, ਉਹ ਵੀ ਬੰਦਾ ਜਨਮ ਮਰਨ ਤੋਂ ਮੁਕਤ ਹੋ ਜਾਏ। ਕਿਉਂਕਿ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਨਾਮ ਕਿਸੇ ਸਰੀਰ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਅਰਜੁਨ ਦੇਵ ਨਾਮ ਹੁਣ ਧੰਨ ਪ੍ਰਤੱਖ ਰੱਬ ਦਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਸ ਲਈ ਭੱਟ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਲੋਕੋ, ਤੱਤ ਵਿਚਾਰ ਜਹਿ ਮਥੁਰਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਬੜੀ ਤੱਤ ਵਿਚਾਰ ਕੇ ਖੋਜ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬਹੁਤ ਖੋਜ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੱਤ ਕੱਢਿਆ। ਤੱਤ ਵਿਚਾਰ ਜਹਿ ਮਥੁਰਾ, ਜਗ ਤਾਰਨ ਕਉ ਅਵਤਾਰ ਬਣਾਇਓ, ਜਪਿਓ ਜਿਨ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਗੁਰੂ, ਫਿਰ ਸੰਕਟ ਜੋਨ ਗਰਭ ਨਾ ਆਇਓ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਨਾਮ ਹੁਣ ਰੱਬ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ। ਜੇ ਕੋਈ ਚਿੱਤ ਜੋੜ ਕੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜਪ ਲਵੇ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਤੋਂ ਵੀ ਜਨਮ ਮਰਨ ਤੋਂ ਮੁਕਤ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਇਹ ਗੱਲ ਕਿਉਂ ਕਹੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ? ਇਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਸਵਈਆ ਪੜ੍ਹ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਸਰੀਰ ਵਿਅਕਤੀ ਨਹੀਂ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਪ੍ਰਤੱਖ ਰੱਬ ਹਨ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਉਹ ਕਿਵੇਂ? ਜਿਹੜੇ ਗੁਣ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਰੱਬ ਵਿੱਚ ਪਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਉਹੀ ਉਹ ਗੁਣ ਹੁਣ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਵਿੱਚੋਂ ਦਿਸ ਰਹੇ। ਭੱਟ ਸਾਹਿਬ ਅੰਨਮ ਬਚਨ ਕਿਹਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਧਰਮ ਧੀਰ ਗੁਰਮਤ ਗੰਭੀਰ, ਪਰ ਦੁੱਖ ਵਿਸਾਰਣ। ਹੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ, ਤੁਸੀਂ ਧਰਮ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਧੀਰਜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੰਨੇ ਗਹਿਰੇ ਉਤਰ ਗਏ ਕਿ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਵੀ ਸੰਕਟ ਤੁਹਾਡੇ ਧੀਰਜ ਨੂੰ ਭੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਮਹਾਰਾਜ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਗਰ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਹਿਰੇ ਹੋ ਗਏ। ਜਿਵੇਂ ਸਾਗਰ ਦੀ ਉੱਪਰਲੀ ਸਤਹਿ ਲਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਛੱਲਾਂ ਉੱਠਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਲਹਿਰਾਂ ਉੱਠਦੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਸਾਗਰ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਉਹ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਫੁੱਟ ਡੂੰਘਾ ਧਰਤੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਸਥਿਰ ਐਨ ਇਕਾਗਰਤਾ ਟਿਕਿਆ ਹੋਇਆ। ਜਿੰਨੀ ਧੀਰਜ ਤਾਂ ਸਾਗਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ, ਹਜ਼ਾਰ ਗੁਣਾ ਵੱਧ ਧੀਰਜ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨੀ ਵੱਡੀ ਉਥਲ ਪੁਥਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਹਾਡਾ ਧੀਰਜ ਕੋਈ ਭੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਧਰਮ ਵਿੱਚ ਇੰਨੇ ਗਹਿਰੇ ਉਤਰ ਗਏ। ਔਰ ਦੂਜੀ ਗੱਲ, ਹੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ, ਤੁਸੀਂ ਦੂਜੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ। ਕਿਸੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਵੇਖ ਕੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਪਿਘਲ ਜਾਂਦਾ। ਕੋਈ ਕਿੰਨਾ ਵੀ ਪਾਪੀ ਹੋਵੇ, ਅਪਰਾਧੀ ਹੋਵੇ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਸੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਵੇਖਦੇ ਨੇ, ਦਿਲ ਪਿਘਲ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਸਿਰਫ ਰੱਬ ਵਿੱਚ ਗੁਣ ਪਾਇਆ ਜਾਂਦਾ, ਕਿਸੇ ਸਰੀਰਧਾਰੀ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ। ਆਹ ਹੁਣ ਦੋਏ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਿਓ ਧਿਆਨ ਨਾਲ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਧਰਮ ਵਿੱਚ, ਧੀਰਜ ਵਿੱਚ ਇੰਨੇ ਗਹਿਰੇ ਉਤਰ ਗਏ ਕਿ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸੰਕਟ ਧੀਰਜ ਨੂੰ ਭੰਗ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਸੰਸਾਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦੁੱਖ ਪਦਾਗੇ ਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ। ਬਾਹਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਦੁੱਖ ਹੈ। ਇਸੇ ਲਈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਮੋਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਬੰਧਨ ਹੈ। ਵਾਰ ਵਾਰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਪੰਜ ਵਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਗਈ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਮੋਹ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰ ਕੀਤੀ। ਜਦੋਂ ਗੁਰੂ ਦੇ ਬੰਧਨ ਕੱਟਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਹੀ, ਗੁਰੂ ਕਿਹੜੇ ਬੰਧਨ ਕੱਟਦਾ ਹੈ, ਉਦੋਂ ਇਹੋ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ, ਕਾਮ, ਕ੍ਰੋਧ, ਲੋਭ, ਮੋਹ, ਮਨ, ਲੀਨਾ, ਬੰਧਨ ਘਾਟ ਮੁਕਤ ਗੁਰ ਕੀਨਾ।
ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਮੋਹ ਦੀ ਚੱਲੀ ਉਦੋਂ ਭੱਟ ਸਾਹਿਬਾਨਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ, ਹੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ, ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਲੋਕ ਮੋਹ ਅੰਦਰ ਗਰਭ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਓ, ਆਹ ਸਵਈਆ ਤੁਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਹਮ ਅਵਗਣ ਭਰੇ ਏਕ ਗੁਣ ਨਾਹੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਛਾਟ ਵਿਖੇ ਵਿਖ ਖਾਈ, ਮਾਇਆ ਮੋਹ ਭਰਮ ਪੈ ਭੁੱਲੇ, ਸੁੱਤ ਦਾਰਾ ਸਿਓ ਪ੍ਰੀਤ ਲਗਾਈ। ਸੁੱਤ ਦਾ ਅਰਥ ਪੁੱਤਰ, ਸੰਸਾਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਪੁੱਤਾਂ ਧੀਆਂ ਦਾ ਮੋਹ ਹੈ, ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਉਹ ਹੁਣ ਮੋਹ ਜਿਹੜਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦੁੱਖ ਆਪਣੀ ਔਲਾਦ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਾਂ ਧੀਆਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਕੇ ਵੇਖਿਓ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਘਰ ਔਲਾਦ 8-10 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ, ਬਹੁਤ ਘਾਲਣਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪੁੱਤਰ ਹੋਇਆ ਹੋਵੇ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਸੰਸਾਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਉਹ ਗ੍ਰਸਤੀ ਵੀ ਹਨ, ਸੰਸਾਰੀ ਤੌਰ ਤੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਘਰ ਕਈ ਵਰਿਆਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਹੋਇਆ ਤੇ ਇੰਨਿਆਂ ਵਰਿਆਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਔਲਾਦ ਮਿਲੀ ਹੋਵੇ, ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਕੋਈ ਉਸ ਔਲਾਦ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਤੇ ਆ ਜਾਏ ਪਰ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਅੰਦਰ ਧੀਰਜ ਭੰਗ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ, ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜਾਣ ਬੁੱਝ ਕੇ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਡਾਲੀ ਆ ਗਏ। ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਜਿੱਥੇ ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਸ਼ੇਰ ਹਰਟਾ ਖੂਹ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਛਾਟਾ ਸਾਹਿਬ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਆ ਗਏ ਤਾਂ ਜੋ ਬਾਬੇ ਪ੍ਰਿਥੀ ਚੰਦ ਦੇ ਕੱਲ ਕਲੇਸ਼ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਿਹਾ ਜਾਵੇ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਬਾਬੇ ਪ੍ਰਿਥੀ ਚੰਦ ਨੂੰ ਖਬਰ ਮਿਲੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਘਰ ਤਾਂ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਜਨਮ ਲਿਆ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਉਹਦੀਆਂ ਮਾੜੀਆਂ ਸਦਰਾਂ ਤੇ ਪਾਣੀ ਫਿਰ ਗਿਆ। ਉਹਦੇ ਮਨ ਅੰਦਰ ਸੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਘਰ ਕਿਹੜਾ ਔਲਾਦ ਹੋਣੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਸਭ ਕੁਝ ਸਾਡਾ ਹੀ ਹੋਣਾ। ਅੱਜ ਜਦੋਂ ਖਬਰ ਮਿਲੀ ਤੇ ਸੜ ਬਲ ਗਿਆ। ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਸਤਵੀਰ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਇਤਿਹਾਸ ਲਿਖਿਆ ਗੁਰਪ੍ਰਤਾਪ ਸੂਰਜ ਗ੍ਰੰਥ ਦੇ ਉਲੇਖ ਨਾਲ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਬਾਬੇ ਪ੍ਰਿਥੀ ਚੰਦ ਨੇ 200 ਰਜਤਪਣ ਦਾ ਲਾਲਚ ਦੇ ਕੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਔਰਤ ਨੂੰ ਘੱਲਿਆ ਜਿਹੜਾ ਦਾਈ ਪੁਣੇ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ 200 ਰਜਤਪਣ ਦੇਵਾਂਗਾ ਜਾਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਘਰ ਬਾਲਕ ਨੇ ਜਨਮ ਲਿਆ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਪਿਲਾ ਕੇ ਖਤਮ ਕਰਦਾ। ਉਹ ਦਾਈ ਨੇ 100 ਰਜਤਪਣ ਪਹਿਲਾਂ ਪੇਸ਼ਗੀ ਲਈ, 100 ਰਜਤਪਣ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਮਾਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਸੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ ਸਾਧ ਸੰਗਤ। ਉਹ ਫੱਤੋ ਦਾਈ ਗੁਰੂ ਕੀ ਬਡਾਲੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਘਰ ਪਹੁੰਚ ਗਈ, ਆ ਕੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਮਾਂ ਗੰਗਾ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਹੁੰਦੇ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਪਰ ਸੂਤ ਭਾਵ ਬੱਚਾ ਜਨਮ ਲੈਂਦਾ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਸੇਵਾ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣੀ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਖਬਰ ਮਿਲੀ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਇੱਥੇ ਭੱਜ ਕੇ ਆ ਗਈ, ਸੇਵਾ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ। ਮਾਂ ਗੰਗਾ ਜੀ ਨੇ ਸੇਵਾ ਦੇ ਦਿੱਤੀ, ਹੁਣ ਰੋਜ਼ ਕੋਲ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਸੇਵਾ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਬਾਲ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਨਵਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਕੱਪੜੇ ਪਹਿਨਾਉਂਦੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ 5-10 ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉਹਨੇ ਮੋਹ ਮਾਨ ਜਿੱਤ ਲਿਆ, ਹੁਣ ਉਹਨੂੰ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਹੁਣ ਵਕਤ ਹੈ, 100 ਰਜਤਪਣ ਪਹਿਲਾਂ ਮਿਲੇ ਨੇ, 100 ਮਾਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਿਲਣੇ ਨੇ। ਉਹਨੇ ਆਪਣੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਦੁੱਧ ਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਲਾ ਕੇ ਇਕੱਲਾ ਬਿਠਾ ਕੇ ਜਦੋਂ ਬਾਲ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਸਾਹਿਬ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਦੁੱਧ ਪਿਲਾਉਣ ਲੱਗੀ, 6ਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਦੁੱਧ ਵੱਲ ਮੂੰਹ ਨਾ ਲਾਇਆ, ਅਚਾਨਕ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਜ਼ਹਿਰ ਫੱਤੋ ਦਾਈ ਦੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਚੜ ਗਈ ਤੇ ਇਤਿਹਾਸ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਉਸੇ ਵਕਤ ਤੜਫਣ ਲੱਗੀ। ਜਦੋਂ ਜ਼ਹਿਰ ਉਹਦੇ ਦਿਲ ਨੂੰ ਪਈ ਤਾਂ ਛਾਤੀ ਫਟਣ ਤੇ ਆ ਗਈ, ਦਿਲ ਫਟੇ ਤੜਫੇ, ਬੇੜੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪੈਰ ਲੱਤਾਂ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਉਹਨੇ ਟੋਏ ਪੱਟ ਦਿੱਤੇ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਸਰੀਰ ਅੰਦਰ ਜ਼ਹਿਰ ਵੜਦੀ ਹੈ ਨਾ, ਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖਿਓ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਬਹੁਤ ਕ੍ਰੋਧ ਦੇ ਅੰਦਰ ਆ ਕੇ ਸਲਫਾਸ ਦੀਆਂ ਗੋਲੀਆਂ ਖਾ ਕੇ ਮਰਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹ ਬੰਦੇ ਮਰਦੇ ਵੇਖੇ ਨੇ, ਇੰਨੇ ਤੜਫਦੇ ਨੇ, ਲੱਤਾਂ ਪੈਰ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਟੋਏ ਪੱਟ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਹਿਰ ਅੰਦਰੋਂ ਦਿਲ ਨੂੰ ਪਾੜ ਦਿੰਦੀ। ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਉਹ ਜ਼ਹਿਰ ਉਹਦੇ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਚੜੀ, ਤੜਫੇ ਤੜਫ ਤੜਫ ਕੇ ਉਹਦੇ ਪ੍ਰਾਣ ਨਾ ਨਿਕਲਣ, ਰੌਲਾ ਪੈ ਗਿਆ, ਫੱਤੋ ਦਾਈ ਨੂੰ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ ਜਿੱਥੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਖੂਹ ਲਵਾਇਆ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਸੇਵਾ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਸੁਨੇਹਾ ਦਿੱਤਾ, ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਜਿਹੜੀ ਫੱਤੋ ਦਾਈ ਆਈ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੋਂ, ਮਹਾਰਾਜ ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਚੱਲ ਕੇ ਆਏ ਸਿੱਖਾਂ ਨਾਲ,
जदों फत्तो दाई नूं तड़फदिआं वेख्या श्री गुरु अर्जन देव महाराज कोल खलो गए। अंतर जामी गुरु दे दर्शन करके फत्तो दाई मरन तो पहला रो पई, हथ जोड़ के रोंदिआं रोंदिआं तड़फदिआं कहिंदी, महाराज मेरी जान नहीं निकल रही, मेरा भला करो। महाराज मैं पापण है, मैं 200 रजतपण दे लालच विच तुहाडे बच्चे नूं मार आई सी। महाराज 100 रजतपण पेशगी तुहाडे भरा ने पहला पैसे दिते ने, 100 रजतपण बाल गुरु हरगोबिंद साहिब नूं मारन तो बाद विच मिलदे ने। महाराज मैं तुहाडे भरा तों पैसिआं दे लालच विच तुहाडा पुत्तर मारन आई सी। गुरु हरगोबिंद साहिब महाराज नूं मारन वास्ते आई ते साध संगत फत्तो दाई इन्नी गल कह के अपना गुनाह कबूल के तड़फदिआं तड़फदिआं मर गई। श्री गुरु अर्जन देव महाराज ने सिख कले कोलों पैसे दिते, कहिंदे जाओ बई इहदी लाश दा इहदे परिवार नूं सौंप के आओ, अपने हत्थी संस्कार करके आयो। वह फत्तो दाई की लाश बडालियों चुक के साध संगत गुरु की बडाली तो अमृतसर लै गए। 2 दिन लंघ गए, 4 दिन लंघ गए, 10 दिन लंघ गए, 20 दिन गुजर गए। गुरु अर्जन देव महाराज उसे तरह सेवा विच मशरूफ रहे। परत के घर परिवार विच फत्तो दाई बाबे पृथ्वी चंद जी कोई गल ना कीती। एक दिन सिखा ने कट्ठे होके भाई गुरदास जी ने कहा, महाराज तुसी चुप किवें बैठे? महाराज इन्ने वरिया तो बाद औलाद होई होवे, तुहाडी औलाद तुहाडे बच्चे नूं पुत्तर नूं कोई मारन वास्ते बंदा कोशिशां कर रहा होवे, जिन्हें मारना सी मरवाना सी सारा पहाज उगड़ गया। महाराज मरन तो पहला फत्तो दाई अपना गुनाह कबूल गई है, तुसी चुप किवें बैठे हो? तुहानूं 5-7 सिख लैके अमृतसर जाना चाहिए, बाबे पृथ्वी चंद उत्ते पंचायत बुलाउणी चाहिए, एक बार बंदियां च सद के पृथ्वी चंद नूं पुछना चाहिए। महाराज जे अज ना पुछिया कल नूं फिर वो कोशिश करेगा, अज ना पुछिया कल नूं फिर वह बंदा गुरु हरगोबिंद साहिब महाराज नूं मारन की कोशिश करेगा। महाराज उन्हूं बंदियां वे सद के पुछना चाहिए। श्री गुरु अर्जन देव महाराज के चेहरे उत्ते साध संगत कोई किसी तरह का असर ना दिसिया। धन गुरु अर्जन देव महाराज ने एक बचन कहा, भाई गुरदास साहब जदों मारन वाले नालों बचाउण वाला वड्डा, फिर मैं मारन वाले उत्ते अपना वक्त जाया क्यों करा? मैं मारन वाले नालों जदों बचाउण वाला वड्डा, मैं मारन वाले उत्ते अपना वक्त खराब नहीं करांगा, मैं बचाउण वाले दी वड्याई करांगा। आपां मारन वाले तो की लैणा है जदों बचाउण वाला मारन वाले नालों वड्डा है। साध संगत पातशाह ने बचन कहे, जिसदा साहिब डाडा होए तिसनू मार ना सके कोई। नहीं ते आपां गृहस्थी बैठे साध संगत अपने बच्चे दे कोई थप्पड़ भी मारद ना, तुसी जाके लड़न नू पैंदे उहदे घर। भई जे कोई गलती सी सानू दस, तू साडे बच्चे ते हथ चुकण वाला कौन है? पर धन गुरु अर्जन देव महाराज धीरज विच इन्ने टिके होए ने, एड्डी वड्डी घटना तो बाद गुरु अर्जन देव महाराज ने रसना तो कोई वचन नहीं कहा, ना बाबे पृथ्वी चंद दे विरुद्ध कोई पंचायत बुलाई। इत्थे ही बस नहीं, इतिहास कहिंदा 4 वार कोशिश की बाबे पृथ्वी चंद, कदे खड़ावे नूं कल्लिया, कदे ब्राह्मण नूं कल्लिया। जिहड़ा ब्राह्मण दहीं विच जहर ला के खलाउण लगा सी बाल गुरु हरगोबिंद साहिब महाराज नूं, साध संगत ओहीओ दहीं जहर वाला खलाउण वाला पंडित वह ब्राह्मण के पेट में सूल उठा, तड़फद्या तड़फद्या वह भी मर गया। गुरु अर्जन देव महाराज ने बचन कहे, ब्राह्मण मुआ होए कै सूल, जिहड़ा गुरु हरगोबिंद साहिब महाराज नूं मारन आया सूल उठ के ब्राह्मण मर गया। पर गुरु अर्जन देव महाराज ने एक भी बचन रसना तो नहीं कहा। इन्ना विश्वास अकाल पुरख रब ते, क्योंकि जिहड़ा सबक सानू पढ़ाउणा है वह खुद साध संगत ओदा प्रैक्टिकल साडे सामने रखे है। भलिओ वड्डे तो वड्डा संकट होवे, अकाल पुरख रब का आसरा नहीं छड़ना। कदे गलतियां उत्ते अपनियां ते पंचायतां नहीं बुलाई दियां, एक अकाल पुरख रब ते भरोसा रखो। जिहड़ा रब ते विश्वास रखदा ओदा बाल गंगा नहीं हुंदा। साध संगत इह सानू समझाउणा सी, रब बन के गुरु अर्जन देव महाराज ने समझाया, वह भलियो रब उत्ते इन्ना विश्वास रखियो, जिहदा गुरु उत्ते रब उत्ते भरोसा है उहदा गुरु बाल बिंगा नहीं होण दिंदा। जे रब रखण ते आ जाए साध संगत, 4 छपेरियों मौत भी आ जाए तां वी बंदे दा बाल बिंगा नहीं।
हजूर ने बचन के मृगी पे खंत बद कपरा ऋण लखे आव दे आहो जसे रखेण गोपाल नानक रोम ना शिद ते जे रब रखन ते आ जाए रोम ना शिद ते दा अर्थ बाल भी बिंगा नहीं हुंदा साध संगत धन गुरु अर्जन दे महाराज दे धीरज नू कोई भंग नहीं कर सकता अगली गल सुनो गुरु अर्जन दे महाराज फिर जदों बाल गुरु हरगोबिंद साहिब महाराज वड्डे हो गए ना थोड़े थोड़े महीनों बाद संगत की बेनती सुन गए पातशाह श्री अमृतसर साहब चले गए आज दर्शन करो जिथे गुरुद्वारा गुरु के महल बनया हुआ श्री अकाल तख्त साहब के पिछले पासे जिथे धन गुरु तेग बहादुर महाराज का भी प्रकाश होया गुरु रामदास महाराज तो बाद पंचम पातशाह छेवें पातशाह उस घर में रेंदे रहे जदों गुरु अर्जन देव महाराज वो घर चले गए ना तो गुआंढ में ही घर है बाबे पृथ्वी चंद क्यों कट्ठा ही है वह घर माता करमो ते पृथ्वी चंद सड़बल गए छेवें पातशाह का प्रकाश हो गया पंजवें पातशाह के घर पुत्र भी हो गया इन्हों औलाद वारस मिल गए साढ़े मन में सी इन्हों के घर कि औलाद होनी है गुरु अर्जन देव महाराज तो बाद सब कुछ साडा होना है पर जो गुरु हरगोबिंद साहब का प्रकाश हो गया सड़बल गए तो जोड़ा सड़िया बंदा होंगे वह साध संगत लड़ाई का पज भाल ये दुनियावी तौर पर तुम वेख्यो जिहड़ा बंदा ईरखा नाल भरिया वह तुहाडे नाल लड़ाई करन दा पज पालेगा किसी ना किसी तरीके लड़ाई करना चाहुंदा क्यों ये मोहरों बोलण असी अपने अंदर दी पड़ास कढ़ीए माता करमो ने रोज अपने बेड़े विच गालां कढ़णियां मंदे बोल बोलणे तां जो गुरु अर्जन देव महाराज जां माता गंगा बोलण असी गली बाजार विच इन्हां दी नरादरी करिए पातशाह ने इक्को बचन कहा गंगा साकतां दीआं गल्लां दा गुस्सा नहीं करीदा जे कोई साकत असंत बोले उदों इक्को ही रस्ता चुप कर जाणा चाहीदा है साध संगत यह गुरु ग्रंथ साहिब महाराज की बाणी का फरमान है तुहानूं असंत बंदा मिल जाए उदों बोले उहनां चुप कर जाओ तुसीं कहो जी तां काहिरता है साहब ने कहा संत मिले किश सुनिए कहिए मिले असंत मस्त कर रही है मां गंगा ने कहा महाराज वो फिक्का बड़ा बोलती है जान बुझ के घर में फिक्के बोल बोलती है पातशाह ने कहा फिक्का बोल लैण दे गंगा फिक्का बोलन वालिया नू ना लोक विच कोई प्रवान कर दे ना फिक्का बोलन वालिया नू दरगाह विच मान मिल दे लोक विच भी लोक फिटकारा पाउंदे ने मरन तो बाद दरगाह विच भी जोड़ियां दी जुत्तियां दी सजा पैंदी बचन पढ़ो साहब कहिंदे ने नानक फिक्के बोलीए तन मन फिक्का होए फिको फिका सदी है फिके फिकी सोए फिका दरगा सुटी है मूं थुका फिके पाए फिका मूर्ख आखी है पाणा ले सजा कौड़ा बोलन वाले नू दरगाह विच भी जुत्तियां दी सजा पे इत्थे भी लोग फिटकारा पाउंदे पातशाह ने कहा फिका बोल वे गुजना सुन मूर्ख मन आ जान गंगा आपां की लैणा है फिक्का बोलण वालिआं नूं रब वेखेगा गुरु अर्जन देव महाराज इन्ने शांत चित धर्म धीर गुरमत गंभीर कोई शरीरधारी बंदा नहीं इदां रह सकदा रब ही रह सकदा है जिहनूं इन्ने संकट आउण ते साध संगत रब तां वी शांत रहिंदा है उहदीआं अखां दे सामणे लखां लोक पाप करन रब नूं तां वी कदे गुस्सा नहीं आउंदा हुण तुसीं साध संगत आ देश दे राजे उत्ते आपां किन्ना गुस्सा हो रहे वो बंदा पापी है अपराधी है वो अकड़ ते हंकार विच है उहदी वजह नाल साध संगत 200 तों वध बंदिआं दी किसानां दीआं लाशां दिल्ली तों पंजाब आ गईआं ने इह सब कासे दा दोष हिंदुस्तान दे इह राजे दे मत्थे रहिणा है पर साध संगत रब वेखो रब किहनूं कहिंदे ने रब नूं रंजक मात्र इस गल ते गुस्सा नहीं इस धरती ते औरंगजेब बादशाह वर्गे रहे पर रब गुरु गोबिंद सिंह महाराज नूं कदे उहदे ते क्रोध नहीं आया साध संगत एक रब है जिहनूं कदे गुस्सा नहीं आउंदा गुरु अर्जन देव महाराज दा धीरज कदे भंग नहीं होया वड्डे तों वड्डा संकट आया जदों मां गंगा ते अर्जन देव महाराज चुप रहे ना ईरखा नाल सड़बल गई करम तुहाडी जिंदगी दा तजर्बा रहिणा
शरीके विच बेड़े विच कोई बंदा तुहाडे नाल बुरा करे सामने अपने शरीके भैन भाई का बुरा ना करो तुम जिन्ना चुप रहोगे उन्ना सा संगत जो वह बुरा करना चाहता उल्टा दुख उन्होंने मिलने ये किवें हो सकता है। इनू साहब ने बाणी अंदर बचन कहे कहिंदे निरवैर नाल जे बैर रचाएंदा तुसी निरवैर रहो बैर ना करो कोई तुहाडे नाल वैर करे ते फिर उल्टा पता की हुंदा है ऐ हुंदा जिवें कोई बंदा अपने हथी अपने घर नूं अग ला लै जिहड़ा तुहानूं दुखी करना चाहुंदा है सौ गुणा वध ओह बंदा खुद दुखी रहण लग जाए। ये वह चीज़ है जिवें सप्प दे अंदर दी जहर उहनूं तंग करदी है अंतों दुखी होके अपना मूह किसी बन्ने बट पत्थर उत्ते भन्नदा है इदा सतसंगत साकत बंदा तुहाडे नाल वैर करे अग्गों सिख गुरु के भरोसे निरवैर रवे ये तजर्बा करके वेख्यो दी जहर उहनूं तंग करन लग जाएगी। साहब ने बाणी अंदर कहा निरवैर नाल जे बैर रचाएंदा अपने घर लुकी लाए समझो अपने घर नूं आपे ही अग लाउंदा है करमों का अपना घर सड़ वल गया रब ने घर दिता पुत्र दिता सब कुछ दिता तमी करमों अपने कर्मा करके सड़ वल गई अज सड़ी हुई ने मन अंदर बड़ी वड्डी विकार पैदा हो गई बड़ा वड्डा गुनाह पैदा हो गया अंदर मन चो आवाज उठी गुरु अर्जन दे बोलदे नहीं माता गंगा जवाब नहीं दिंदी मैं अपनी दराणी दे देवर धन गुरु अर्जन दे महाराज की नरादरी करनी है अज सोचण वास्ते सारी रात इहनूं नींद ना पई कहिंदे जदों सवेरे अमृत वेला होया ना इहदे मन अंदर पाप आ गया इन्हें कहा गुरु अर्जन दे महाराज अमृत वेले घर तों उठ के दरबार साहिब जांदे ने जदों मेरे घर दे अग्गों लंघण गए मैं गुरु अर्जन दे महाराज उत्ते कूड़ा करकट कट्ठा करके छत तो सुट देना जदों सिर च कूड़ा पएगा बोलण गई कुछ फिर बोलण फिर मैं गली बाजार विच बेइज्जती करा छत उत्ते बैठ गई श्री गुरु अर्जन दे महाराज जदों अमृत वेले घरों इशनान पान करके तैयार होके दरबार साहिब ले तुरे ते साध संगत इन्हें छत तो अपने हत्थां नाल कट्ठा कीता कूड़ा भरिया होया लोना सुट दिता जदों गुरु अर्जन दे महाराज उत्ते धूड़ मिट्टी कूड़ा करकट पिया पातशाह ने वेख्या और कुछ ना बोले हजूर ने इको ही गल कही धन गुरु रामदास इन्नी गल कह के पातशाह वापस घर आ गए आके आवाज दे के कहिंदे गंगा जल लियाओ इशनान करने कपड़े होर लियाओ महाराज एक ही हो गया हुणे ते घरों गए से हजूर ने दोबारा इशनान किया वस्त्र बदले दिन चढ़िया पातशाह दरबार साहब चले गए अज संगत वेख रही है दिते हुए समय तो गुरु अर्जन देव महाराज आसा की वार विच लेट हो गए ते धन श्री गुरु अर्जन देव महाराज सिंहासन ते बह गए दीवान समाप्त होए पातशाह सेवा विच लग गए गुरु अर्जन देव महाराज ते मां गंगा सारा दिन कुछ नहीं बोले ते उधर कर्मों नू सारा दिन आराम ना पिया अपने कर्मा करके सड़दी रही अपने घर विच भांडे भांदी रही अपने घर वाले ते बच्चियां नाल लड़दी रही साध संगत जिहड़ा किसे नू दुखी करना चाहुंदा उल्टा दुख उहदे घर विच आ जांदा इह ते साध संगत तुहाडा तजर्बा रहना जिहो जे किसे वरे थिंकिंग रखोगे उल्टी साध संगत उह तुहाडे वल आएगी कुदरत दा नियम है हत्थी इक दाणा बीजो साढ़े तीन महीनों बाद अठारह तो बई दाने उस सिटे नूं लग जांदे ने ताइयों पातशाह ने कहा जे हा बीजै सो लुणै करमा संदड़ा खेत भाई शरीर खेत है जिदां दा बीजना उदां दा वढ़ना पैणा खेत शरीर जो बीजी है सो अंत खलो आए इह कलयुग है इहदे अंदर इह हुण है पहले जुगां चै हुंदा सी गुनाह एक ने कीता ते सजा पूरी कुल गुस्से विच आके परशुराम ने साध संगत द्वापर दे अंदर एक गुनाह करके जादवां दी कुल खत्म कर दित्ती कृष्ण दी कुल सारी खत्म कर दित्ती पर साध संगत इह कलयुग है इहदे विच पातशाह ने वचन कहे भाई इह कलयुग है चौहान जुगां चो उत्तम जुग है इहदे अंदर इह सच है कि ऐ कर करे सो ऐ कर पाए कोई ना पकड़ी है किसे थाए जिहड़ा बंदा कर्म करदा है उहनूं भुगना पैंदा है उहदी सजा किसे होर नूं नहीं करमों सड़ वल गई
सारा दिन इनू आराम ना पाया घर च कलेश कर दे। बोले क्यों नहीं मैं कूड़ा सुटिया सी, सिर से कूड़ा पाया बोलना चाहिए सी। रात पै गई, मां गंगा ने एक बार पूछा पातशाह सवेर की गल दसी नहीं तुसी तोड़े उत्ते वो गंदगी कूड़ा कहीं सुटिया। पातशाह ने कहा गंगा आपां की लेना है, जिन्हें बीजिया कर्म आपे ही वढ़ेगा। रात साध संगत लंघी, कर्मों दी अखां च फिर नींद ना पई, क्योंकि बुरे काम को ऊठ खलोया, नाम की बेला पै पै सोया। बुरा कर्म करना होवे नींद कित्थों। रात लंघी, सवेरे गुरु अर्जन दे महाराज ने इन्हां दे घर अग्गों लंघना सी, ते साध संगत इन्हें हुण कूड़ा नहीं सुट्टिया, कल्ला कूड़ा करकट कट्ठा करके विच पानी भर के बाल्टी च रख लिया। शायद कूड़ा सुट्टिया सी, इशनान छेती कर लिया, हुण किसां दे सिर विच गंदगी वाला पानी सुट्टांगी, हुण तां बोलणगे कुछ। जदों गुरु अर्जन देव महाराज अमृत वेले लंघे, इन्हें कूड़ा करकट पाया, बाल्टी च पानी भरिया, श्री गुरु अर्जन देव महाराज के उपर डोल दिता। धन गुरु अर्जन देव महाराज इको ही वचन कह के पिछे मुड़ गए, धन गुरु रामदास। पातशाह पिछा परत गए, ना गुरु अर्जन देव महाराज न कोई गुस्सा ना क्रोध, क्योंकि धर्म धीर गुरमत गंभीर। इन्ने गंभीर ने गुरु अर्जन देव महाराज, धीरज विच टिके हुए ने। गुरु अर्जन देव महाराज का धीरज नहीं कोई भंग कर सकता। अज पातशाह ने किसी इशनान किया, वस्त्र बदले, देर लग गई। जदों दरबार साहब गए, आसन की वार दे दीवान समाप्त होए, संगत ने दर्शन किए, प्रसाद छक के सेवा च लगे। पातशाह दरबार साहब की परिक्रमा में सेवा में चल रहे सन। भाई गुरदास जी ने हथ जोड़ पुछया, महाराज ये तुहाडा घर का मामला है, मैनू पुछण दा सिख दे होण दे नाते कोई अधिकार नहीं, पर पातशाह दो दिन हो गए तुसी दीवान में थोड़ा जिहा देरी नाल आउंदे हो। महाराज की गल, तुसी अज भी देर नाल आए, कल भी देर नाल आए, महाराज कोई गल जापदी है। गुरु अर्जन देव महाराज भाई गुरदास जी नूं वचन कहिंदे, भाई गुरदास जी तुसी दसो कोई साढ़े सिर विच कूड़ा करकट गंदगी सुट के सानू तपाउणा चाहुंदा है कि इस तरह असीं तप जांदे? कोई सानू क्रोध दिवाउणा चाहुंदा है? कोई साढ़े धीरज नूं भंग करना चाहुंदा है? कोई साढ़े सिर विच कूड़ा सुट के सानू तपाउणा चाहुंदा है? भाई गुरदास दसो इदां असीं तप जांगे? भाई गुरदास जी ने गल सुनी, एकदम जुबान तो निकलिया, कहिंदे महाराज तुहाडे ते कूड़ा कौन सुट सकदा है? तोड़े उत्ते कूड़ा सुटन वाले हत्थां नूं कोड़ क्यों ना फुट जाए? सच्चे पातशाह ने कहा, ना भाई गुरदास इदां दे बोल नहीं बोली, तू गुरु की बाणी पढ़न वाला सिख है, तू गुरु अमरदास महाराज का नवाजिया होया, नहीं भाई गुरदास इदां बोल नहीं बोली दे। रसना तो बोले बोल पूरे हो जाते, साध संगत जपन वाले दे बोल सचमुच पूरे होते। श्री गुरु अर्जन देव महाराज इन्नी गल सुन के एकदम गंभीर चुप ते उदास जिहा हो गए। भाई गुरदास तुहानू इदां नहीं सी कहना चाहीदा, असीं तां तुहाडी सलाह मंगी है, तुसीं कुछ होर ही कह दिता कि तुहाडे उत्ते कूड़ा सुट्टण वाले हत्थां नूं कोड़ क्यों ना फुट जाए? नहीं भाई गुरदास इस तरह नहीं बोलीदा, हजूर ने कहा सी ते सलाह मंगी सी, सानू कोई तपा सकदा है? भाई गुरदास जी ने कहा, नहीं महाराज, जिवें सेंकड़े सप चंदन नाल लिपट जाण, जहर नाल भरिया सरियां सप ओ चंदन दे दरख ते मारदे ने, महाराज चंदन दी ठंडक कदे खत्म नहीं हुंदी। सच्चे पातशाह जिवें सप्पां दी जहर नाल चंदन दी ठंडक खत्म नहीं हुंदी, इदां करोड़ां ईरखा करन वाले आ जाण, गुरु अर्जन देव महाराज दे अंदर दी शांति नहीं कोई भंग कर सकता। साहब ने बचन कहे, चंदन चंदना सरद रुत, मूल न मिटई काम, शीतल थी वै नानका जपंदड़ो हर नाम। कबीर संत न छाडे संताई, जो कोटक मिले असंत, ज्यो मलियागर पोयंगम बेटेओ, तां शीतल ताना तयंत। पोयंग कहिंदे सप नूं, कहिंदे जिवें मलियागर भाई चंदन दे नाल भाई सप लिपट जाण, वो जिन्नी मर्जी जहर कढ़ी जाण, चंदन दी ठंडक खत्म नहीं हुंदी,
ਇਦਾਂ ਕਰਮੋ ਵਰਗੀਆਂ ਕਰੋੜਾਂ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਕ੍ਰੋਧ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਣ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਕ੍ਰੋਧ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੇ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਬਚਨ ਕਹਿ, ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸਲਾਹ ਮੰਗੀ ਸੀ, ਤੂੰ ਕੋਈ ਬਚਨ ਹੋਰ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ, ਕੋਈ ਸਾਡੇ ਉੱਤੇ ਕੂੜਾ ਸੁੱਟ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਤਪਾ ਸਕਦਾ, ਇਹ ਤੇ ਵਕਤ ਆਉਣਾ ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ, ਅਜੇ ਤੇ ਸਾਡੇ ਸਿਰ ਵਿੱਚ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮਿੱਟੀ ਕੂੜਾ ਪਾਇਆ, ਉਹ ਕੂੜੇ ਨਾਲ ਕੀ ਤਪਣਾ, ਜਿੱਦਣ ਕੋਈ ਤੱਤੀ ਰੇਤ ਵੀ ਪਾਏਗਾ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਉਦਣ ਵੀ ਸ਼ਾਂਤ ਰਹਿਣਗੇ, ਜਿੱਦਣ ਕੋਈ ਤੱਤੀ ਤਵੀ ਤੇ ਬਿਠਾ ਕੇ ਤੱਤੀ ਰੇਤ ਪਾਏਗਾ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਉਦਣ ਵੀ ਸ਼ਾਂਤ ਰਹਿਣਗੇ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ, ਪਰ ਹਜ਼ੂਰ ਕੁਝ ਪਲਾਂ ਲਈ ਉਦਾਸ ਹੋਏ। ਭਾਈ ਗੁਰਦਾਸ ਵਰਗੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਇੱਦਾਂ ਬੋਲਣਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਅਗਲਾ ਦਿਨ ਲੰਘਿਆ, ਕਰਮੋਂ ਨੇ ਦੁਬਾਰਾ ਕੂੜਾ ਨਹੀਂ ਸੁਣਿਆ। ਦੂਜਾ ਦਿਨ ਲੰਘਿਆ, ਕਰਮੋਂ ਦੇ ਘਰੋਂ ਕੋਈ ਆਵਾਜ਼ ਨਾ ਆਈ। ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਅੰਤਰਜਾਮੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਬਚਨ ਕਿਹਾ, ਗੰਗਾ ਹੁਣ ਅੱਜ ਕਰਮੋਂ ਦੇ ਘਰੋਂ ਕੋਈ ਆਵਾਜ਼, ਕੋਈ ਵੱਧ ਘੱਟ ਬੋਲ, ਕੋਈ ਗਾਲੀ ਗਲੋਚ ਸੁਣਿਆ? ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਮਹਾਰਾਜ, ਅੱਜ ਤਾਂ ਸਵੇਰ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਸੁੰਨ ਜੀ ਪੈ ਗਈ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਆਵਾਜ਼, ਕੋਈ ਰੌਲਾ ਗੁਰਾਲਾ ਨਹੀਂ। ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਜਾਓ ਗੰਗਾ ਜੀ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜਠਾਣੀ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਪਰਿਵਾਰਕ ਤੌਰ ਤੇ ਜਾਓ, ਉਹਦੀ ਖਬਰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਕਰਮੋਂ ਨੂੰ ਤੇਜ ਤਾਪ ਚੜ ਗਿਆ ਤੇ ਕਰਮੋਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਉੱਤੇ ਕੋੜ ਫੁੱਟਣ ਲੱਗ ਪਿਆ। ਮਹਾਰਾਜ ਇਹ ਕਿਵੇਂ? ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਬਸ ਗੰਗਾ, ਆਪਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਦਾ ਭਲਾ ਕਰਨਾ, ਫਰੀਦਾ ਬੁਰੇ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰ, ਗੁੱਸਾ ਮਨ ਨਾ ਹੰਢਾਏ। ਦੇਖੋ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਰੱਬ ਨੇ ਪਰ ਦੁੱਖ ਵਿਸਾਰਨ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਦੁੱਖ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਜਾਓ ਖਬਰ ਲੈ ਕੇ ਆਓ, ਕਰਮੋਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਉੱਤੇ ਫੋੜੇ ਫੁੱਟ ਪਏ ਨੇ, ਕਰਮੋਂ ਨੂੰ ਤੇਜ ਤਾਪ ਚੜ ਗਿਆ, ਉਹਨੂੰ ਨਾਲ ਲੈ ਜਿਓ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਜਠਾਣੀ ਹੈ, ਹਰ ਕੀ ਪੌੜੀ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਾਓ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਮਹਾਰਾਜ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੇ ਆਇਓ, ਉਹਦੇ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਕੋੜ ਹਟ ਜਾਏਗਾ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਤੀਜੇ ਦਿਨ ਮਾਤਾ ਗੰਗਾ ਮਾਤਾ ਕਰਮੋਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਗਏ, ਹਰ ਕੀ ਪੌੜੀ ਤੇ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਾਇਆ, ਅਰਦਾਸ ਕੀਤੀ। ਇਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਰੱਬ ਪਰ ਦੁੱਖ ਵਿਸਾਰਨ, ਨਹੀਂ ਤੇ ਆਪਾਂ ਸੰਸਾਰੀ ਹੋਈਏ ਕਹਿਣਾ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਐਂ ਕਰਦੀ ਸੀ, ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਉਹਨੂੰ ਸਜ਼ਾ ਮਿਲੀ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਤੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਘਰ ਹੈ, ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਦਸਤੂਰ ਹੈ, ਬੁਰੇ ਨਾਲ ਸਭ ਬੁਰਾ ਕਰਿੰਦੇ। ਵਿੱਚ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪਿੰਡ 'ਚ ਸਿਆਣੇ ਬੰਦੇ ਹੁੰਦੇ, ਉਹ ਉੱਠ ਕੇ ਵਿਰਲਾ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ, ਉਹ ਛੱਡੋ, ਉਹਨੇ ਤਾਂ ਬੁਰਾ ਕਰਤਾ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਕਰਨਾ, ਮਾਫ਼ ਕਰ ਦਿਓ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਬੁਰੇ ਨਾਲ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ, ਇੱਥੇ ਬੁਰੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਬੁਰਾ ਸਲੂਕ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਔਰ ਬੁਰੇ ਨੂੰ ਇਕੱਲਾ ਮਾਫ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਘਰ, ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਬੁਰੇ ਦਾ ਵੀ ਭਲਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਮਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਬੁਰੇ ਦਾ ਭਲਾ। ਫਰੀਦਾ ਬੁਰੇ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰ, ਗੁੱਸਾ ਮਨ ਨਾ ਹੰਡਾਏ, ਦੇਹੀ ਰੋਗ ਨ ਲਗਈ ਪੱਲੇ ਸਭ ਕਿਸ਼ ਪਾਏ। ਬੁਰੇ ਨਾਲ ਸਭ ਬੁਰਾ ਕਰਿੰਦੇ, ਮਾਫ਼ ਕਰਨ ਕਈ ਸਿਆਣੇ, ਪਰ ਬੁਰੇ ਨਾਲ ਵੀ ਨਿੱਕੀ ਕਰਨੀ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦਾ ਘਰ ਜਾਣੇ। ਅੱਜ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਜਾਓ ਗੰਗਾ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਜਠਾਣੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਗੁਰਮਤ ਦਾ ਸੰਦੇਸ਼ ਹੈ, ਪਰਿਵਾਰਕ ਤੌਰ ਤੇ ਗੁਰੂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਇਆ, ਉਹ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਬੁਰਾ ਵੀ ਕਵੇ, ਕਾਮੀ ਤਾਮੀ, ਦਰਾਣੀ ਜਠਾਣੀ, ਸੰਸਾਰ ਪਰਿਵਾਰ, ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ, ਇਹਦੇ ਅੰਦਰ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ, ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ। ਕੋਈ ਜਠਾਣੀ ਦਰਾਣੀ ਨਾਲ ਬੁਰਾ ਕਰ ਜਾਏ ਤਾਂ ਦਰਾਣੀ ਬੁਰਾ ਨਾ ਕਰੇ, ਕੋਈ ਦਰਾਣੀ ਜਠਾਣੀ ਨਾਲ ਬੁਰਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਜਠਾਣੀ ਅੱਗਿਓਂ ਬੁਰਾ ਨਾ ਕਰੇ, ਇਹ ਗੁਰਮਤਿ ਦਾ ਸੰਦੇਸ਼ ਹੈ। ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਕਿਹਾ, ਗੰਗਾ ਜਾਓ ਤੇ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਾਓ। ਮਾਤਾ ਕਰਮੋਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਹੋਇਆ, ਉਹਦੇ ਹੱਥਾਂ ਦਾ ਕੋੜ ਹਟਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਪਰ ਦੁੱਖ ਵਿਸਾਰਨ, ਸ਼ਬਦ ਸਾਰ ਹਰ ਸਮ ਉਧਾਰ, ਅਹਮੇਵ ਨਿਵਾਰਨ। ਹੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ, ਤੁਸੀਂ ਰੱਬ ਦੇ ਤੁਲ ਸਮ ਉਧਾਰ ਚਿੱਤ ਹੋ, ਕੋਈ ਵੀ ਪਾਪੀ ਤੋਂ ਪਾਪੀ ਬੰਦਾ ਆ ਜਾਏ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਉਹਦਾ ਉਧਾਰ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਤਾਂਹੀਓ ਭੱਟ ਕਹਿੰਦੇ, ਤਤ ਵਿਚਾਰ ਜਹਿ ਮਥੁਰਾ, ਪੜੋ, ਜਗ ਤਾਰਨ ਕੋ ਅਵਤਾਰ ਬਣਾਇਓ,
जपे ओ जिन अर्जन देव गुरु फिर संकट जोन गर्भ ना आयो। एक बार गज के कहो सा संगत जपे ओ जिन अर्जन देव गुरु जपे ओ जिन अर्जन देव गुरु जपे ओ जिन अर्जन देव गुरु जपे ओ फिर संकट जोन गर्भ नायो जपे ओ जिन अर्जन देव गुरु जपे ओ जिन अर्जन देव गुरु फिर संकट जोन गर्भ नायो जपे ओ जिन अर्जन देव गुरु जपे ओ जिन भागा वाले थोड़े भाग वड्डे गुरु की चरण शो नगरी में तुसी जन्म लिया। एक बार गज के अंदरों कहो धन गुरु अर्जन देव साहेब जी धन गुरु अर्जन देव साहेब जी धन गुरु अर्जन गज के धन गुरु अर्जन देव साहेब जी धन गुरु अर्जन देव साहेब जी धन गुरु अर्जन देव साहेब जी धन फिर संकट जोन गर्भ नायो जपियो जिन अर्जन देव गुरु जपियो जिन अर्जन देव गुरु फिर संकट जोन गर्भ नायो जपियो जिन अर्जन जपियो जिन अर्जन सा संगत आप चंगे मंदे है फिर भी गुरु दे सिख। मैं कई बार बेनती करना अगले एक दो महीनों पातशाह का दिहाड़ा आना है जदों तुसीं छबीलां लाउणियां ने श्री गुरु अर्जन देव महाराज सच्चे पातशाह के सीस में रेत पाण की जलाद के तौर पर जिन्हों सजा दिंदिया कदे किसी ते तरस नहीं आया जिन्हों सजा दिंदिया कदे हथ नहीं कंबे। अज गुरु अर्जन देव महाराज तत्ती तवी ते लाहौर की धरती विराजमान होए इतिहास कहिंदा है गुरदित्ता पड़पुंजा जलाद कड़छे भर भर के तपती रेत दे गुरु अर्जन देव महाराज के सीस में पा रहा सी ते धन गुरु अर्जन देव महाराज दर्शन करके हथ जोड़ के एडा सख्त हिरदे वाला जलाद ओदा दिल पिघल गया। जदों जलाद दियां अखां चों हंजू चोण लग पए सामने खलोता मुर्तजा खान दे दीवान चंदू बोले ओए पड़पुंजे जलाद कड़छा चुक जिन्नी देर असी नहीं कहिंदे गुरु अर्जन देव महाराज ते रेत पाई चल तू रुक क्यों गया ते गुरदित्ते पड़पुंजे जलाद तो कड़छा ना चुकया जावे कोल खलोता तब दी लो कोल रो रहा सी गुरु अर्जन देव महाराज ने नजर भर के एक बार वेख्या ते मिठी आवाज विच धीमी आवाज विच कहा बेटा तू क्यों रुक गया है तू ते जद्दी पुश्ती जलाद है तेरे हथ क्यों कंब गए। उन्हें रोंदिया एक गल कही सच्चे पातशाह इन्हां हथां नाल सैकड़े बंदे मौत दे घाट उतारे ने अज तक महाराज इस तरह नहीं कदे होया तुसी तत्ती तवी ते बैठे हो मैं तपती रेत तुहाडे सीस विच पा रहे हैं फिर भी पता नहीं क्यों तुहाडे दर्शन करके मेरा मन शांत जिहा हो रहा है तुहाडे दर्शन करके मेरे मन नूं सुकून मिल रहा है तुहाडे दर्शन करके मेरे मन की प्यास बुझ रही है। श्री गुरु अर्जन देव महाराज ने बचन कहे कहिंदे पड़पुंजे जलाद बेटा इस सुकून नूं सांभ के रखी जिहड़ा दर्शन करके आनंद मिले है क्योंकि जिस मिले है मन होए आनंद सो सतगुर कही है। पातशाह ने कहा जिहड़ा आनंद प्राप्त होया पड़पुंजिया ये आनंद गुआच ना जाए जा गुरु नानक भली करनगे इस आनंद नाल तुम ही मुक्त होएगा वादा त्या तेरे ते कोई रेत पावे तामी तू मुक्त कर दे तेरे ते रेत पौने जलाद दे अंदर भावना पैदा होई तू उसे वक्त उन्हूं जन्म मरण तो मुक्त की गल कह दिती पर पातशाह ने नाल बचन कहे पड़पुंजिया साडा एक बचन मनेगा महाराज हुक्म हजूर कहिंदे कड़छा चुक जिन्नी देर तेरे हकम नहीं कहिंदे
उन्नी देर भर भर के कड़शे रेत दे पाई चल जा पुत्रा तू भी जन्म मरण तो मुक्त हो। इनू कहिंदे ने रब जदों पड़पुंजे जलाद ने कड़शा चुकया तपदी रेत दा भर के कड़शा गुरु अर्जन दे महाराज दे हुक्म मन के पौन लगा ते उदों रसना तो इक्को ही बचन कहा धन गुरु अर्जन देव। कड़शा भर के पौंदा है धन गुरु अर्जन देव, धन गुरु अर्जन देव। कड़शे भर भर के रेत दे पाई गया ते साध संगत परत के गुरु अर्जन दे महाराज की शहादत तो बाद उन्हें सरकार की नौकरी नहीं की। लोग उन्हें लाहौर में कमला कहन लग पे। वह 24 घंटे कड़शा अपने छाती ना ला के रखता सी, गलियां में कमलिया की तरह घूमता एको गल कहता सी धन गुरु अर्जन देव, धन गुरु अर्जन देव। ना खाण की सुध, ना पहनण की सुध, ना घर परिवार की सुध। तो लोग कहन लग पे पड़पुंजा कमला हो गया। पड़पुंजे ने गुरु अर्जन देव महाराज से रेत पाई ना, ये पागल हो गया। साध संगत ओदी अवस्था पागलों वाली हो गई, ओनू दुनिया की सुध बुध विसर गई। ये सच है दर्शन देखते ही सुध की ना सुध रही, बुध की ना बुध रही, मत में ना मत है। लोग ओनू कमला ते पागल कहिंदे रहे, पर एक दिन वक्त आया जिदन हकूमत ने अपनी गलती मनी। जहांगीर बादशाह ने चंदू नू सिखां दे हवाले किया, उदन लाहौर दियां गलियां विच उसे पड़पुंजे जलाद ने कड़शे मार मार के चंदू नू मार दिता। जदों चंदू मर गया ना, वो कड़शा उसे जगह ते सुट गए। उच्ची उच्ची पड़पुंजा जलाद कहिंदा सुहास पूरे कर गया। आखिरी सुहास तक कहिंदा रहा धन गुरु अर्जन देव, धन गुरु अर्जन देव, धन गुरु अर्जन देव। कहिंदिया पड़पुंजा जलाद मर गया। ते साध संगत बाणी पढ़ियो, जिन्हें अंत वेले भी किया होवे धन गुरु अर्जन देव, वो मुक्त क्यों नहीं होएगा। साध संगत जे गुरदित्ता पड़पुंजा जलाद रेत पौन वाला मुक्त है, ये मेरा विश्वास है सिखो। ये ठीक नहीं, कोई ना कोई गलती कोई औकन हर बंदे विच है, पर गुरु अर्जन देव महाराज की याद मनाउंदिआं छबीला लाउण वाले हो किते रंजक मात्र भी भावना बन गई गुरु अर्जन देव महाराज ने सानू भी मुक्त कर दिया। ये हो नहीं सकता जे रेत पाउण वाले जलाद मुक्त ने, छबीला लाउण वाले सिख क्यों नहीं मुक्त होणगे। बस अंदर भावना की लोड़ है, किते चित जोड़ के भावना नाल कह दिओ जपियो जिने अर्जन देव गुरु, जपियो जिने अर्जन देव गुरु, जपियो जिने अर्जन, जपियो जिन फिर संकट जोन गर्भ नायो। जपियो जिने अर्जन देव गुरु, जपियो जिन गज के क्यों। धन श्री गुरु अर्जन देव जी, धन श्री गुरु अर्जन देव जी, धन श्री गुरु। आखो सतनाम श्री वाहिगुरु। साध संगत गुरु अर्जन देव महाराज वर्तन लग पाया, उन्हां सिखां दे अंदर गुरु वर्तन लग पाया। साध संगत वो भावे भाई सावण मल होवे, वह भावें कोई भाई गमलिया, कोई भाई बुद्धू होवे, उन्होंने अंदर गुरु अर्जन देव महाराज वर्तन लग पाया। लखू ताड़विया वह बंदा है जिहड़ा साध संगत राह जांदिआं वरान रस्ते लोगों नूं लुट लैंदा। सैकड़े बंदे इन्हें दातर नाल वढ दिते, सैकड़े बंदियां दा माल धन सुभाव लुट लिया। अज साध संगत दे भाग जागे, अज इहनूं गुरु अर्जन देव महाराज का कोई सिख मिल गया। जदों वह गुरु का सिख मसंद मिलिया, इन्हें वरान रस्ते घेर लिया, दत्तर कढ के मोहरे खड़ गया। माल जो कुछ है कढ के इत्थे रख दे, नहीं तो वढ दांगा। वह मसंद सिख ने कहा वे वढना बेशक वढ दे, पर आ पैसे मैं तैनू नहीं दे सकता। पैसे मेरे को हैं, आ थैली पैसों की भरी है, पर तैनू दे नहीं सकता, बेशक गल बढ़ दे। तो उन्हें कहा बड़ा अजीब बंदा है, लोग तो पैसे लुकाउंदे ने, यह कहिंदा पैसे है पर देने नहीं। तो लखू ताड़विया कहिंदा वह देने क्यों नहीं पैसे, तैनू जान प्यारी नहीं। वह गुरु का मसंद सिख कहिंदा जान तो प्यारी है, पर सजना जान नालों भी प्यारे ये पैसे ने, क्योंकि मेरे नहीं,
ਇਹ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਦੀ ਭੇਟਾ ਤੇ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਦੀ ਅਮਾਨਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਅਮਾਨਤ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਨਾਲੋਂ ਪਿਆਰੀ ਸਮਝਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਤੂੰ ਵੱਢਣਾ ਵੱਢ ਦੇ ਪਰ ਗੁਰੂ ਦੀ ਅਮਾਨਤ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਜਿਉਂਦਿਆਂ ਜੀ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਲੈ ਸਕਦਾ, ਵੱਢਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਲੈ ਲੈ। ਲੱਖੂ ਧਾੜਵੀ ਇਹਦੇ ਮਨ 'ਚ ਆਇਆ, ਕੈਸਾ ਸਿੱਖ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪੈਸੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਅਮਾਨਤ ਕਹਿ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜਹਾਨ ਵਿਸ਼ਕ ਪਵਾ ਦਾਂਗਾ ਪਰ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਦੇਵਾਂਗਾ। ਧਾੜਵੀਆ ਬੋਲਿਆ, ਤੇਰਾ ਗੁਰੂ ਕੌਣ ਹੈ? ਕਹਿੰਦਾ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿੰਦਾ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜਦੋਂ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਸੁਣਿਆ ਨਾ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ, ਸ਼ਬਦ ਸੁਣਦਿਆਂ ਹੀ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਤਾਰ ਜਿਹੀ ਵੱਜ ਗਈ। ਲੱਖੂ ਧਾੜਵੀਆ ਕਹਿੰਦਾ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਜੇ ਤਾਂ ਤੂੰ ਨਿਕਲਿਆ ਸੱਚਾ ਫਿਰ ਤੇ ਦੇਵਾਂਗਾ ਛੱਡ, ਜੇ ਝੂਠਾ ਨਿਕਲਿਆ ਤੇਰੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੈਨੂੰ ਵੜ ਦਾਂਗਾ, ਚੱਲ ਫਿਰ ਚੱਲੀਏ। ਉਹ ਲੱਖੂ ਧਾੜਵੀਏ ਨੇ ਦਾਤਰ ਪਾਇਆ ਕਮਰ ਕਸੇ 'ਚ, ਚੱਲ ਪਿਆ ਨਾਲ। ਜਦੋਂ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਪਹੁੰਚੇ ਜਿੱਥੇ ਬੇਰ ਬਾਬਾ ਬੁੱਢਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਹੈ, ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਵਿਰਾਜਮਾਨ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਆਉਂਦਿਆਂ ਸਿੱਖ ਨੇ ਉਹ ਮਾਨਤ ਥੈਲੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਰੱਖੀ, ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਦਿੱਤਾ। ਪੰਚਮ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਪੁੱਛਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਨਾਲ ਆਇਆ? ਲੱਖੂ ਧਾੜਵੀਏ ਵੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹ ਕੌਣ ਹੈ ਬਈ? ਉਹ ਸਿੱਖ ਨੇ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕਿਹਾ, ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨਾਂ ਤੱਕ ਲਿਆਉਣਾ ਸੀ, ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣੋ ਤੇ ਅੱਗੇ ਇਹ ਜਾਣੇ। ਮਹਾਰਾਜ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਤੁਹਾਡੇ ਚਰਨਾਂ ਤੱਕ ਲਿਆਉਣਾ ਸੀ। ਲੱਖੂ ਧਾੜਵੀਏ ਵੱਲ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਵੇਖਿਆ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਕੌਣ ਹੈ ਤੂੰ? ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਲੋਕ ਮੈਨੂੰ ਲੱਖੂ ਧਾੜਵੀਆ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਬਚਨ ਕਹੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਬਈ ਕੋਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ, ਰੱਬ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਮਾਨਸ ਦੇਹੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਭਈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਮਨੁੱਖ ਦੇ ਹੁਰੀਆ ਮਿਲੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ? ਤੇ ਲੱਖੂ ਧਾੜਵੀਆ ਨਾ ਸੋਚਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਅੱਧੇ ਕੁ ਮਿੰਟ ਵਿੱਚ ਸੋਚ ਕੇ ਨਾ ਕਹਿੰਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕੀਤਾ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਆਹ ਨੁਕਤਾ ਹੁਣ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਕੰਮ ਆਉਣ ਵਾਲਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਕਿਤੇ ਕੰਮ ਆਏਗਾ। ਲੱਖੂ ਧਾੜਵੀਆ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਸੋਚ ਕੇ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਮਹਾਰਾਜ, ਸਾਡੀ ਪਤਾ ਕੀ ਹਾਲਤ ਹੈ? ਚੰਗਾ ਨਵੀਂ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛ ਲਏ ਕੱਦਾ ਕੱਢ ਹੀ ਦੇ, ਨਵੀਂ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਇੱਕ ਅੱਧੇ ਕੰਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਉਹੀ ਬੰਦਾ ਲੈ ਲੈਂਦਾ, ਕੰਮ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਰਾਇਆ ਹੋਵੇ ਨਾ ਆਪਣਾ ਲੈਂਦਾ, ਬਿਲਡਿੰਗ ਕਿਸੇ ਨੇ ਬਣਾਈ ਹੋਵੇ ਕਹਿੰਦਾ ਅਸੀਂ ਬਣਾਈ ਹੈ ਜੀ। ਉਦੋਂ ਐਂ ਕਹਿ ਕੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਚੰਗੇ ਕੰਮ ਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹਰ ਬੰਦਾ ਲੈਂਦਾ, ਮਾੜਾ ਹੋ ਜਾਏ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕੀਤਾ, ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦੋਸ਼ ਦਿੰਦਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਨਾ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਲੱਭੇ, ਰੱਬ ਨੂੰ ਤਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦਾ ਨਾ ਰੱਬ ਨੇ ਕਰਾਤਾ। ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਨਵੀਂ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ ਬੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਕੀਤਾ, ਮਾੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਵੀ ਹੋਵੇ ਉਹਦੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਲੈਂਦਾ ਨਹੀਂ। ਅੱਜ ਬੜੀ ਕਮਾਲ ਦੀ ਗੱਲ, ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਕੋਈ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ? ਸੋਚ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਨਹੀਂ ਚੰਗਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕੀਤਾ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮਾੜੇ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਕੀਤੇ ਨੇ, ਮਾੜੇ ਕੰਮ ਹੁਣ ਤੱਕ ਕਿੰਨੇ ਕੁ ਕੀਤੇ ਨੇ? ਲੱਖੂ ਧਾੜਵੀਆ ਸੋਚ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਮਹਾਰਾਜ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਕਦੇ ਨਾ ਛੁਪਾਇਓ, ਬੰਦਿਆਂ ਤੋਂ ਛੁਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਛੁਪਾਉਂਦੇ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਮੇਜ ਘਟਦੀ ਹੈ, ਪਰ ਆਪਣੀ ਗਲਤੀ ਪਾਪ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਕਦੇ ਨਾ ਛੁਪਾਇਓ, ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਸਿੱਧਾ ਕਹਿ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਫਿਰ ਗੁਰੂ ਕੀ ਦਿੰਦਾ? ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਤਿਗੁਰ ਪਾਸ ਤਾਂ ਸਰਬ ਸੁਖ ਪਾਈਏ। ਭਾਈ ਦਿਲ ਦੀ ਗੁੱਝੀ ਗੱਲ ਲੋਕਾਂ ਤੋਂ ਛੁਪਾਈ ਹੈ, ਛੁਪਾਈ ਰੱਖੀ ਪਰ ਗੁਰੂ ਤੋਂ ਨਾ ਛੁਪਾਈ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਦੇਈ, ਜਿੱਦਣ ਕਹਿ ਦਿੱਤੀ ਉਦਣ ਗੁਰੂ ਬਾਹ ਫੜ ਲੈਂਦਾ, ਉਦਣ ਡੁੱਬਣ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ। ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਲੱਖੂ ਧਾੜਵੀਏ ਦੀ ਬਾਂਹ ਪਕੜ ਲਈ ਤੇ ਬਾਂਹ ਪਕੜ ਕੇ ਕਿਹਾ ਆ ਬਈ ਤੂੰ ਹੁਣ ਬਿਲਕੁਲ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਜਿੱਦਣ ਕੋਈ ਆਪਣੀਆਂ ਗਲਤੀਆਂ ਗੁਨਾਹ ਮੰਨ ਲੈਂਦਾ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੂੰ ਧਾੜਵੀਆ ਨਹੀਂ ਰਹੇਗਾ, ਤੈਨੂੰ ਨਿਰਮਲ ਬਣਾਉਣਾ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਇੱਕੋ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਪਾਈ, ਕਰੋੜਾਂ ਪਾਪ ਧੋ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤੇ। ਇਹ ਪੰਗਤੀ ਉਦਣ ਸਿੱਧ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਕੋਟ ਪਰਾਧ ਸਾਧ ਸੰਗ ਮਿਟੈ, ਸੰਤ ਕਿਰਪਾ ਤੇ ਜਮ ਤੇ ਛੁਟੈ, ਜਾ ਕੇ ਮਸਤ ਕਰਮ ਪ੍ਰਭ ਪਾਏ, ਸਾਧ ਸ਼ਰਨ ਨਾਨਕ ਤੇ ਆਏ। ਕਰੋੜਾਂ ਪਾਪ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਧੋ ਦਿੱਤੇ, ਉਸ ਦਿਨ ਤੋਂ ਲੱਖੂ ਧਾੜਵੀਆ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ,
लखू संत हो गया, पर के भाई लखू ऐसा ब्रह्म ज्ञानी बने। जदों साध संगत बुद्धू शाह दे आवियां दी पातशाह ने अरदास की ना माझे दी धरती ते, उदन वह लखू कमलिया धाड़वीआ सी जिन्हें कहा कच्चे तां कच्चे रहणगे फिर कच्चे रहे। इतों तक गुरु पचा जांदा है, इतों तक गुरु उन्हों लै जांदा है। अज तुसी उस गुरु के चरणों च उस गुरु का दिन बनाने लई बैठे हो। अपन दिल की अरदास करनी महाराज, असी परफेक्ट नहीं, सारी दुनिया इमपरफेक्ट है, कोई ना कोई घाट कोई औकड़ हर बंदे तो रह जाता है, पर सच्चे पातशाह लाज रख लियो, कृपा करो, औकण धो दौ, गुरु सचमुच धो दिंदा। कहना पैंदा है हम अवगण भरे, आखो हम अवगुण भरे एक गुण नाही, अमृत छाड विखै विख खाई, माया मुबरम बै भूले सुत दारा सो प्रीत लगाई। एक उत्तम पंथ सुने ओ गुर संगत, तै मिलंत जम त्रास मिटाई, एक रदास फाट कीरत की गुर रामदास राखो शरण। गुरु नु कहना पैंदा है, हाथ जोड़ के क्या कर गौड़ी महला पंजवा, राख पिता प्रभ मेरे मोहे निर्गुण सब गुण तेरे, पंच वेखाती एक गरीबा रखो राखण हारे। जदों अरदास करिए यही भगती है, बाणी अरदास रूप में भगती है। पातशाह ने बचन कहे भाई जदों तू सुनते गौने किते अंदर भाव पैदा हो जाए, अरदास कर गावी है सुनिए। आप पंक्ति याद है, पढ़ो जपजी साहब जी, गावी है सुनिए, तुसी सुन रहे हो, सानू गाउण दी ड्यूटी लाई है, दोवे जने पहाड़ किवें लंघन गए। गावी है सुनिए मन रखिए पहाओ, दुख पर हर सुख कर ले, तेरे दुख दूर हो जाएंगे, सुख घर अपने ले जाएगा। ओ भलिया इको कम करया कर, गावी है सुनिए मन रखिए पाओ, पढ़ो दुख पर हर सुख कर ले जाए। महाराज ये किवें कृपा होएगी, कहने तू हाथ जोड़ के गुरु नू जरूर कहने, ये गल जरूर कहिए अपां सारे, मेरे समेत अपां आख दईए पातशाह नू, क्योंकि वह घट घट दियां जानन वाले, आपां गज के कह दईए पातशाह सब गुण तेरे मैं नाही कोए, सब गुण तेरे मैं नाही कोए, सब गुण नाही कोए, सब गुण। वाह वाह, गज के बोलो फिर भावे मैनू 11 बजे तक लाई रखियो, कहो गज के सब गुण तेरे मैं नाही कोए, सब गुण तेरे मैं नाही कोए, सब गुण तेरे मैं। वाह बिन गुण कीते भगत न होए, बिन गुण कीते भगत न होए, बिन गुण कीते भगत न, बिन गुण कीते भगत न। साध संगत जितन कोई सिख ए अरदास करदा है ना, उदन गुरु उन्हों अपने विच मला लैंदा, पता कितनी वड्याई दिंदा है। ब्रह्म ज्ञानी बाबा बुढ़ा साहब की वड्याई देखो, श्री गुरु अर्जन देव महाराज ने कहा जाओ भाई बाबे बुढ़े को आ कुछ मिलता है। लाहौर का वजीर आंदा है ना, उन्हों साईं मियां मीर ने कहा तेनों जलोदर हो गया है, तेरे पेट अंदर पानी वाला फोड़ है, उदा कोई इलाज नहीं, जाओ जे दुख तो निजात चाहने। रब बैठा धरती ते धन गुरु अर्जन देव महाराज श्री अमृतसर साहब चला जा, वह वजीर चल के आया जी। जदों वजीर खां अमृतसर साहब आया, श्री गुरु अर्जन देव महाराज ने कह दी मैनू साईं मियां मीर ने कल्या, मैं दुख तो बड़ा पीड़ित है,
मेरे पेट में जल उधर हो गया, जल वाला पानी वाला फोड़ा भर जाता फिस जाता महाराज, वैदा तो इलाज नहीं हुंदा। साई मियां मीर ने कल्या मारे तंदुरुस्त कर दियो। श्री गुरु अर्जन देव महाराज पातशाह कहिंदे ओ एक बजुर्ग आउंदा है वजीर खां उहनूं इलाज पुछ जा, ओ बजुर्ग आउंदा है उहनूं इलाज पुछो ठीक कर सकदा है। वजीर खां सत वचन कह के वह वजीर तुर पिया अग्यों। बाबा बुढ़ा साहब टोकरी ढोंदे साध संगत हथ में टोकरा पकड़िया सरोवर के कंडे तुरे आ रहे ने, आके हथ जोड़ के कहा बाबा जी आ मेरा रोग ठीक कर दियो, मेरे पेट में फोड़ा है मेरा रोग ठीक कर दियो। बाबे बुढ़े ने बड़ी जोर नाल टोकरा मार के कहा मेरे को कहनू आए रब तो ओ बैठे रब नू कह। जोर नाल टोकरा बजिया पीड़ दर्द होई ते दुखी हो के दर्द नाल पीड़ नाल हाथ ढिड दे रखिया जाके गुरु अर्जन देव महाराज नू कहिंदा महाराज वो बजुर्ग तो पुछया उन्हने तो टोकरा मारिया है। श्री गुरु अर्जन देव महाराज बोले कहिंदे टोकरा नहीं मारिया हुण ऑपरेशन हो गया तू ठीक है। साध संगत बाबे बुढ़े दे हत्था नू वड्याई दित्ती गुरु अर्जन देव पातशाह खुद रब, फिर भी बाबे बुढ़े कोलों मां गंगा नू कहा अरदास कराओ। बुढ़ा साहब नू वड्याई मिली, बाबे बुढ़े दे बचना नाल गुरु हरगोबिंद साहब महाराज का प्रकाश होया। इतिहास पढ़ियो जदों मां गंगा ने प्रशादा छकाया। एक दी बेनती होर मैं तुहानूं करां, तुसीं इत्थे इलाके दे रहण वाले हो नेड़े तुहानूं भावना बहुत पता है। असीं बाहर आले दुआले दुआबे मालवे वालियां नूं कही दे भाई जदों जाओ ते भावना नाल समझ के जाया करो। लोग कहिंदे जी बाबा बुढ़ा साहब तां गए सी प्रशादे लैके सानूं तां नहीं मिलिया उत्थे, साडी तां अरदास नहीं पूरी होई। ते मैं कईआं नूं पुछिया प्रशादे किन्ने वजे लैके जांदे हो, कहिंदे 11 क बजे पहुंच ही गए सी। 11 बजे प्रशादा छकण दा वक्त है, 11 क बजे पहुंच ही गए सी। भाई किवें गए सी, कईआं तां कम आर्टिफिशियल फट लिया है, आटा लिया के कहिंदे उत्थों प्रशादे मिल जांदे, आटा चढ़ा दिओ प्रशादे। इह कोई तरीका है? जे कुछ मंगणा साहिब ने कहा दाती साहिब संदियां क्या चले तिस नाल। भाई उहदे घर विच होर कुछ नहीं चलदा, दातां मिलदियां ने, पर सुनियो पहले पैरे फुलड़ा फल भी पछारात जो जा कन लहन से साई कनो दात। जगना पैंदा है अमृत वेले, पहले पैर उठना पैंदा है, किसी इशनान करना पैंदा है, फिर अपने हथीं तैयार करके जा खां भावना नाल। तैनूं मंगना ही नहीं पैना, झोली गुरु अर्जन देव महाराज ने पहले पर देनी, तू भावना बना। जदों मां गंगा सानूं सिखाया सा संगत नहीं तो गुरु दा रब है, गुरु नूं इन्हां चीजां दी जरूरत नहीं, उह तां दूजिआं नूं दातां दिंदे, गुरु नूं की जरूरत, सिर्फ सानूं समझाउणा सी। जदों मां गंगा भावना नाल प्रशादा लैके गए ते श्री गुरु अर्जन देव महाराज सच्चे पातशाह दा हुक्म मन के, उदों बाबे बुढ़े ने पहले ही बचन नाल प्रशादे की ग्राही तोड़दे ही यह बचन कह दिया। हाथ नाल इस तरह गंडा भन्निया, एक बुरकी ग्राही तोड़ी ते पहला बचन मुंह विच ग्राही पौण लग्या। बाबा बुढ़ा साहब दे पता की निकलिया, कहिंदे जथा सो कंदक मैं अब फोरे तिम मुगलन के फोरे सीस मीरी अर पीरी जुगतारे नाम सोहर गोबिंद जगदीश। कहिंदे जाओ माता गंगा जी आ जिवें गंडा भन्निया ना इदां मुगलां दे सिर भन्नण वाला तेरे घर आएगा, मीरी ते पीरी दियां दो कृपाना पावेगा, उहदा नाम श्री गुरु हरगोबिंद साहिब होवेगा। प्रकाश तों 10 महीने पहला नाम रखता बाबे बुढ़ा साहिब ने, कितने छोटी हस्ती है। श्री गुरु अर्जन देव महाराज ने वड्याई दित्ती। ते फिर एक जिहड़ी घटना मैं कह के हुण समाप्ति करनी, ध्यान नाल सुणियो किन्नी वड्याई। जदों बाबा बुढ़ा साहिब किते मिलना गुरु अर्जन देव महाराज ने, गुरु अर्जन देव महाराज अदब नाल हथ जोड़ के कहण बाबा जी इत्थे आ जाओ, जिथे मिलन हथ जोड़ के बुलाउण।
सिखां दे अंदर चर्चा चल पई। हुण गुरु अर्जन देव महाराज बाबे बुढ़े नूं वेख के हथ जोड़दे ने। जदों बाबा बुढ़ा भरे दरबार जांदे ने, गुरु अर्जन देव महाराज सिंघासन ते बैठे भी हथ जोड़ के अदब करदे ने। ते सिखां ने सवाल किया, महाराज ठीक है बाबे बुढ़े की उम्र वड्डी है, ठीक है बाबा बुढ़ा सब नूं तुसीं माण दित्ता है, पर महाराज हथ जोड़दे हो है ते बाबा बुढ़ा सिख ही ना। श्री गुरु अर्जन देव महाराज ने कहा, बाबा बुढ़ा कला सिख नहीं हो सिखो। महाराज कौन है? कहिंदे बाबा बुढ़ा सिखी दी हद है, बाबा बुढ़ा सिखी दा शिखर है, बाबा बुढ़ा सिखी दी हद है, बाबा बुढ़ा कला सिख नहीं। ए ओ ब्रह्म ज्ञानी है जिन्हों गुरु नानक कह गया, बुढ़िया तेरे तो कदे ओले ना हो सी, जिथे तेरा